मशीन की टब क्लीन प्रोसेस के बारे में इंफॉर्मेशन देने से पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें और बता दूं। इसके अलावा मशीन के बॉटम में आपको ये लिंट फिल्टर मिलता है। सैमसंग के इस डिस्केलिंग पाउडर को आपको एक साथ यूज करना है। टब क्लीन प्रोसेस को ऑन करने के लिए आप यहाँ से मैनुअल जो है वो वॉश साइकिल भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम क्लीनिंग की क्वालिटी की बात करें, सैमसंग की फ्रंट लोड ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में हम डेली लगातार कपड़े वॉश करते रहते हैं। ऐसे में जो डिटर्जेंट की हार्डनेस होती है, कपड़ों का जो मेल होता है, उसकी गंदगी मशीन के टब के ऊपर जाकर जमा हो जाती है। मशीन का जो ड्रम और टब होता है, उसका जो इनर पार्ट होता है और आउटर पार्ट होता है, दोनों के ऊपर स्कैनिंग जमा हो जाती है। ऐसे में दोस्तों आपको टाइम टू टाइम जो है वो मशीन की डीस्केलिंग करनी होती है, यानी कि टब क्लीन प्रोसेस को आपको रन करना होता है। और टब क्लीन करने के लिए दोस्तों सैमसंग में आपको डीस्केलिंग पाउडर का ऑप्शन भी मिल जाता है, जिसकी हेल्प से आप मशीन के टब को प्रॉपर तरीके से क्लीन कर सकते हैं। कैसे आपको टब क्लीन की प्रोसेस को रन करना है, उसके बारे में आज के इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप इन्फॉर्मेशन देंगे। तो आप इस वीडियो को विदाउट स्किप एंड तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। मशीन की टब क्लीन प्रोसेस के बारे में इंफॉर्मेशन देने से पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें और बता दूं। डेली रूटीन के जो भी हम कपड़े वॉश करते हैं, उसके बाद भी मशीन की क्लीनिंग हमें करनी होती है। कौन कौन सी क्लीनिंग आपको करनी होती है? तो सबसे पहले दोस्तों, अगर आपने देखा होगा कि आप जो भी डेली रूटीन के कपड़े वॉश करते हैं, तो आपको जो ये रबर की रिंग मिलती है, यहाँ पर कुछ पानी स्टोर हो जाता है। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, इस रबर की रिंग को कुछ इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और डेली आपको कपड़े के माध्यम से इसको क्लीन कर लेना है, जिससे कि यहाँ पर गंदगी बिल्कुल भी जमा ना हो। इसके अलावा मशीन के बॉटम में आपको ये लिंट फिल्टर मिलता है, जिससे कि आपको 7 से 10 वॉश साइकिल के बाद एक बार बाहर निकालना है, साफ करना है और दोबारा लगा देना है। अदरवाइज हो सकता है कि वहाँ पर कपड़ों के जो रुए और मेल जो है वो अगर ज़्यादा जमा हो जाएगा तो मशीन पानी को ड्रेन नहीं कर पाएगी। तो आप इस बात का ध्यान जरूर रखें। इसके साथ ही साथ मशीन के बैक साइड में आपको जो एक वाटर इनलेट पाइप मिलता है, उस वाटर इनलेट पाइप को आप ओपन करें और उसके बाद वहाँ पर एक फिल्टर लगा हुआ आपको और देखने को मिलेगा। उस फिल्टर को आपको बाहर निकालना है, साफ करना है और वापस से लगा देना है। क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि पानी के साथ साथ कुछ कचरा भी आ जाता है, या पानी के साथ साथ कुछ जो क्षार होती है वो उस फिल्टर के ऊपर जाकर जमा हो जाती है, और ऐसे में मशीन को जो पानी की सप्लाई है वो प्रॉपर नहीं मिलती। और उस कंडीशन में होगा क्या? होगा यह कि मशीन की जो भी वॉश साइकिल आप सेलेक्ट करेंगे, उसकी जो भी एक्चुअल टाइमिंग होगी, उससे ज़्यादा समय मशीन लेना शुरू कर देगी। तो आप इन चीज़ों का ध्यान जरूर रखें। जैसे कि ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं कि लगातार मशीन में कपड़े वॉश करने पर ड्रम का जो इनर पार्ट होता है और जो आउटर पार्ट होता है, उसके ऊपर गंदगी जमा हो जाती है। इसके लिए आपको टब क्लीन करना पड़ता है। लेकिन टब क्लीन आपको कितने दिनों में करना जरूरी है? अगर आपके यहाँ दोस्तों हार्ड वाटर आता है, यानी कि बोरवेल का पानी है, तो ऐसे में आपको 30 वॉश साइकिल के बाद एक बार ड्रम क्लीन करना जरूरी है। लेकिन अगर आपके यहाँ म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का पानी आता है और वो हार्ड नहीं है, सॉफ्ट वाटर है, तो ऐसे में आपको 40 से 50 वॉश साइकिल के बीच में एक बार टब क्लीन करना जरूरी ही है। अगर आपके यहाँ बोरवेल का पानी आ रहा है, तो दोस्तों मैं आपको इसका सॉल्यूशन बता दूं कि मार्केट में 1000 रुपये से लेकर 1200 रुपये प्राइस में आपको एक वाटर सॉफ्टनर डिवाइस मिल जाता है, जिससे कि आपको मशीन के बैक साइड में जो वाटर इनलेट पाइप आपको मिलता है, उसके साथ इंस्टॉल करा देना है। ऐसे में फिर होगा क्या कि होगा ये कि दोस्तों जो भी हार्ड वाटर है वो सॉफ्ट वाटर में चेंज हो जाएगा। उससे आपको एक अच्छी वॉशिंग क्वालिटी भी मिलेगी। इससे आपको फ्रिक्वेंटली टब क्लीन नहीं करना पड़ेगा और इससे आपकी मशीन की जो लाइफ है वो भी काफ़ी बढ़ेगी। तो आप वाटर सॉफ्टनर डिवाइस जरूर यूज करें। बेस्ट वाटर सॉफ्टनर डिवाइस कौन कौन सा है, इसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से उन्हें जरूर चेकआउट कीजिएगा। मशीन का ड्रम या टब क्लीन करने के लिए आपको डीस्केलिंग पाउडर की जरूरत होती है, और सैमसंग में आपको इस डीस्केलिंग पाउडर को यूज करना है, जिसकी भी बेस्ट बाइंग लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। सैमसंग के इस डीस्केलिंग पाउडर को आपको एक साथ यूज करना है। जो डिटर्जेंट रहे हैं उसमें आपको मैक्सिमम पोर्शन यहाँ पर डाल देना है, बाकी कुछ बचा हुआ जो है वो आपको मशीन के टब में डालना है। जब भी आप डीस्केलिंग पाउडर को यहाँ पर डालें तो ध्यान रखिएगा कि ये जो कैप है इसे आप बाहर निकाल लें, क्योंकि लिक्विड यूज करते समय ही आपको इस कैप को लगा के रखना है। उसके बाद कुछ आपको जो है वो मशीन के टब में ऐसे इस तरह से सर्कुलेट कर देना है। टब क्लीन प्रोसेस को ऑन करने के लिए आप यहाँ से मैनुअल जो है वो वॉश साइकिल भी सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर ड्रम क्लीन का ऑप्शन आ गया है। 2 घंटे 23 मिनट जो है वो टोटल मशीन टाइम लेगी। केवल आपको यहाँ से जो है वो स्टार्ट बटन को प्रेस करना है, मशीन जो है वो आपके ड्रम को क्लीन करना शुरू कर देगी। इसके अलावा आपको सैमसंग के स्मार्ट थिंग ऐप में भी ऑप्शन मिल जाता है ड्रम क्लीन वॉश साइकिल का, तो आप वहाँ से भी जो है वो प्रोसेस को रन कर सकते हैं। वॉश साइकिल सेलेक्ट करने के बाद केवल आप स्टार्ट बटन को प्रेस करें।
दोस्तों मशीन ने ड्रम क्लीन प्रोसेस को कंप्लीट कर दिया है और हम ये चेक करते हैं कि जो हमारा ड्रम है वो कितनी बढ़िया तरीके से क्लीन हुआ है। तो यहाँ पर अगर हम क्लीनिंग की क्वालिटी की बात करें तो ये सब तरफ से काफ़ी अच्छी तरीके से क्लीन हो चुका है। इसमें जो भी लेयर वगैरह डिपॉजिट थी वो अच्छी तरीके से क्लीन हो गई है। कुल मिलाकर इस तरीके से आपको जो प्रोसेस है वो रन करना है और फिर आपको मशीन के टब को क्लीन करना है। तो ये रही कंप्लीट प्रोसेस सैमसंग की फ्रंट लोड ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के टब और ड्रम क्लीनिंग के बारे में। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।